हाय गाइस, तो मैंने हाल ही में एक अडाप्टर परचेज़ किया है जो सैमसंग का है। 25 वोल्ट का सुपर फास्ट चार्जर है। अभी अनबॉक्स करूँगा तो दिखाता हूँ आपको क्या क्या इनबॉक्स में आता है और किस टाइप का चार्जर है। यह सैमसंग शॉप का पैकेजिंग है और ये अडाप्टर का कवर है। इसके ऊपर पूरा डिटेल्स हर चीज़ दिया गया है और ये पीछे की जानकारी। और ये अडाप्टर अभी ओपन कर रहे हैं, जो कि काफ़ी हार्ड पैकिंग के साथ आया है। तो ये फाइनली ओपन हो गया और अभी इसको बाहर निकाल रहे हैं। और ये देखिए कुछ इस टाइप का कवर है इसका। और ये अडाप्टर है जिसके ऊपर की सारी डिटेल दी गई है। और ये सुपर फास्ट चार्जिंग, ये टाइप सी। बाकी आप में से अगर किसी को परचेज़ करना है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और बाकी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा कैसा लगा वीडियो। मिलते हैं फिर आपको।